अस्सलाम वालेकुम अम्मा, आज आप क्या बना रही है? वालेकुम अस्सलाम। आज मैं बना रही हूँ पालक चिकन। ठीक है। इंग्रेडिएंट आज हमारा बेटा ये सब बना रहे हैं। देखिए ये जो मैंने ये चिकन लिया है, मैंने फुल चिकन लिया है। चिकन, फुल स्पिनच है। अब बताइए, ये 2 टमाटर हम करेंगे So tomatoes, चॉप 2 करेंगे। tomatoes we need to cut. ये रेड प्याज लिए मैंने और एक ऑरेंज प्याज लिए। So we're gonna cut up some onions, या चॉप 2 करेंगे इसको। onions. चॉप करके हम फिर आते हैं आपको ये सब काटने के बाद। अभी आते हैं, हमने बता दिया आपको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चॉप करूंगी इसको। मेरा अम्मा बहुत अच्छा खाना बनाती है। ये इधर शी ऑलमोस्ट डन और she's really good at cooking, so everyone should like, subscribe and comment below right now. If you haven't liked, subscribe, turn your phone around and if it's red, make it turn gray by hitting the subscribe button. Do it right now. She's doing the second one. अभी पालक और टमाटो कट कर ली है। स्टार्ट करने वाले हैं। तो देखिए हमने ओवन ओपन कर दिया है। इसके अंदर हम 1 कप ऑयल डालने वाले हैं। देखिए She's pouring oil. फिर इसके बाद इसके अंदर हम जीरा, ये जो भुना हुआ है, ठीक है, 1.5 टेबल स्पून। मीठी दाना डालेंगे ये भी फुल टेबल स्पून। Full tablespoon. ये इलायची और डालूंगी, थोड़ी सी इलायची डाल रही हूँ। She's mixing all of that up. ये कड़ी पत्ता, She's putting some curry patta inside this. इसकी स्मेल बड़ी अच्छी होती है। ये पेट के लिए भी अच्छा होता है, वेट के लिए भी अच्छा होता है और हाजमे के लिए भी बहुत अच्छा होता है ये। जी। अब ये हम प्याज डाल रहे हैं इसके अंदर। Now you're gonna put the onions, the red onion and the white onion. बहुत आसान वाला बता रही हूँ मैं। पालक गोश्त तो मैंने बहुत बनाया है। जब हमें ऑयल और हाफ बटर हमें डालना होता है तो You gotta put oil and half butter. बटर ये आधा मैंने बटर She- थी मैंने, उसकी मैंने हाफ डाल दी है। She put half butter inside the bowl. And oil. जब बटर के अंदर बनाएंगे ना तो बटर जल जाएगा, तो ऑयल के साथ मैश करके डालना चाहिए जी। उसका जायका भी बहुत अच्छा होता है। और ये बड़ा साथ ही में ये गार्लिक के मैंने जो ताज़े पूरा गार्लिक लिया था उसका मैंने बारीक बारीक ऐसे चॉप कर लिया, तो ये भी मैं इसमें डाल दूँगी। टेस्ट चूल्हे पे करना है हम लोग। और मैं इसका भी प्याज लाल नहीं करूँगी, लास्ट में हीट होगा ये। और मैं साथ ही इसमें मसाले और मीट डाल दूँगी। ये इसके साथ में ये सारी मैंने जो चिकन ली हुई है ये सब डाल दूँगी इसमें। मैंने वॉश करके सब कर दी इसे। So she washed the chicken and now she just put it inside here. And now we're gonna mix it up.
chicken. थोड़ा कलर चेंज हो गया इसका। और हम क्या करेंगे, मसाले डालेंगे। बताए थे ये मसाले 1 टेबल स्पून, सब कुछ है ये, सब ये जो दिखा दिया हमने आपको, डाल दिया, ये डालते हैं। All the masalas she's gonna pour. For all of that. थोड़ा भी ज़्यादा नहीं करना चाहिए, मसाले डाल के। Just mixing it all up. इसी के पानी में ये होगा, ये All the chicken is ready. नाउ इस जो Now- 5 टमाटर लिए थे हमने, मैंने मोटा मोटा काट लिए हैं। इसके पानी में ही पकेगा, पानी में नहीं पकता ये, तो पालक जल जाएगी। Dahlia, she put in the tomatoes and she's gonna mix them now. She put the lid on. यस, 10 मिनट के बाद खोलोगे वैसे। When 10 minutes is over, we're gonna open the lid. देखिए मैं क्या करूँ, ये सब इसमें डालने लगी हूँ। इसको मैंने काफ़ी अच्छी तरह वॉश कर लिया, और मैं इसकी ये चीज़ डंडियाँ भी डालती हूँ, ये वेस्ट नहीं करती हूँ मैं इसको। Yes. देखें, So she cut up all the spinaches and she washed them. Now she's putting all of them inside here. देखिए आपको मैं बताती हूँ कि हाथ अच्छी तरह से धोएं। जो Clean your हाथों hand. से, Clean your hands. और हाथों से अगर आप बनाएंगे तो खाना बहुत ज़बरदस्त बनता है। ठीक है, तो खाने में बरकत भी होती है और जायकेदार भी होता है। तो मैं आस्ते आस्ते ये चीज़ें डालूंगी। Now she's gonna squeeze the lemon and put this inside all around. Oh, get that lemon squeezed. और इसमें कुछ मसाले से ये पानी इधर नीचे बैठ जाए तो मैं इसमें Yep. स्पून चलाऊंगी। Just picking up all that इसको मैंने yogurt. फेंटा नहीं है, बस ऐसे ही डाल दूंगी इसके अंदर। Right there. 2 scoops is enough. Now mix all of that up. Kasuri methi. थोड़ी सी रख के मिक्स करेंगे। और ये देखिए इसके साथ मैं चावल बनाऊंगी माइक्रो के अंदर बनाऊंगी। In this. Closed it. क्लोज और ओवन बंद। And close the oven. तो ये देखिए Parents. जैसा दिखता है वैसा बनता है। जी, जैसा दिखता है जैसा बनता है। घर में दुआएं दी जाती हैं, ली जाती हैं, की जाती हैं, प्यार मोहब्बत से रहते हैं। उनके घर में हमेशा खुशियां ही दस्तखत पे देती हैं। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।